क्वेश्चन पेपर को देखते ही तुम सबके चेहरे का भाव बदल रहे हैं। A C H B D Something is wrong. देखता हूँ। H का मतलब ए है। H चीखने का मतलब सी है। बी है। दो बार का मतलब बी है। अच्छा। H H क्या? H H H H H क्यों बे? हैं? बिना सीजन के तुझे सर्दी कैसे हो गई है? बहुत खिचकिच हो रही तो विक्स ले लिया होता। बहुत देर से मैं तेरा ये ड्रामा देख रहा हूँ। आईपीएल की तरह कॉपी कर रहा है। ला, अब तू घर जा बेटा। जा, जा ना। जाता हूँ सर, जाता हूँ। हमारे घर जाने के लिए ना 23C जाती है, 24A जाती है, 25D जाती है। मैं किसी में भी चला जाऊंगा। जा ना। हाँ। ये क्या यार? ये जाते जाते बस का नंबर क्यों बोल के गया? हाँ? अरे बाप रे, जाते जाते आंसर बता के गया। ये लड़का बहुत ही चैप्टर है। Yes! I'm so happy. टेंशन खत्म हो गई।